A very good morning to all you students. Once again we are coming to introduce a new topic of class 12 business studies. You know very well in the last few videos we discussed that is a redressal agencies. For the redressal of consumer grievances, the Consumer Protection Act 1986 provide for setting up a three-tier machinery at district, state and national levels. And in the last video we can clearly and very broadly studies of these three types of the redressal agencies. You can see that in the last video they are basically three types of the consumer forum in which consumer easily file their complaints and find the solution as per their needs. So in this video first of all we revise all the three redressal agencies, that is known as the three consumer courts, which facilitate to promote and protect the interest of consumer, as well as if there are any kind of complaint or dissatisfaction regarding the product or services by the consumer, so the consumer can easily get the compensation from the producer, seller or service provider. So you can see that in today's video, firstly the summary of three redressal agencies and machinery are as follows. The first column represent the basis, second column represent the district forum, third column will be represent to the state commission, and fourth column that is a national commission. So you can see that they are basically three redressal agencies, that is also known as the three tier machineries for the redressal of the complaints of the consumer. So the first one, the basis is on the basis of committee, on the basis of formation. So you know very well, district forum has a one president and two other members. One should be a woman. So you can see that under the district forum there should be a president and two other member, and out of the two member you can see the one should be a woman. Ek kam se kam woman hona zaruri hai. But when we are talking about the state commission, so you can see that in the state commission there should be a one president and two other members, one should be a woman. So you can see that in the state commission ek president hona chahiye aur kam se kam do members hone chahiye, aur do members mein se kam se kam ek kya hona chahiye, woman honi chahiye. If we are talking about the national commission, so you can see that in the national commission there should be a one president and minimum four members, one should be a woman. यानी कि अगर हम नेशनल कमीशन की बात करें तो कम से कम एक प्रेसिडेंट और फोर मेंबर्स होने चाहिए, जिसमें से एक वुमेन होनी चाहिए. सो बेसिकली यू कैन सी दैट डिस्ट्रिक्ट फोरम का जो फॉर्मेशन होता है वो बेसिकली उसमें एक प्रेसिडेंट और दो मेंबर होना चाहिए. बट द क्वालिफिकेशन ऑफ मेंबर के बारे में यहाँ नहीं बोला है, सो मैं बता दे रहा हूँ आपको. प्रेसिडेंट का क्वालिफिकेशन अंडर द डिस्ट्रिक्ट फोरम, यू नो वेरी वेल, इक्वलेंट टू द जज ऑफ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट. यू कैन सी दैट जो जज होते हैं उनके भी कोई पोजिशनल होते हैं, स्टेट पोजिशनल होती हैं उनकी, जैसे डिस्ट्रिक्ट जज, हाई कोर्ट जज एंड सुप्रीम कोर्ट जज. सो यू नो वेरी वेल, डिस्ट्रिक्ट फोरम के प्रेसिडेंट बनने के लिए क्राइटेरिया ये है कि प्रेसिडेंट हैज़ बीन द कोर्ट ऑफ हैज़ बीन द जज ऑफ द डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, और प्रेजेंटली ही वॉज वर्किंग, ही इज़ वर्किंग एज अ डिस्ट्रिक्ट जज. ओके, सो या तो वो डिस्ट्रिक्ट जज रहा हो या फिर वो प्रेजेंटली डिस्ट्रिक्ट जज हो, तो वो डिस्ट्रिक्ट फोरम का प्रेसिडेंट बन सकता है. और उसके साथ साथ दो मेंबर होनी, जिसमें एक वोमेन होनी ज़रूरी है. अगर हम स्टेट कमीशन की बात करें तो स्टेट कमीशन में भी एक प्रेसिडेंट और दो मेंबर होने चाहिए, जिसमें दो मेंबर्स में से एक वोमेन होनी चाहिए. इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट द प्रेसिडेंट ऑफ स्टेट कमीशन, सो यू नो वेरी वेल, स्टेट कमीशन के प्रेसिडेंट बनने के लिए जो भी प्रेसिडेंट बनने के लिए एलिजिबल होगा उसे कौन अपॉइंट करेगा, स्टेट गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी. बट उसमें क्वालिफिकेशन क्या होगी प्रेसिडेंट की, प्रेसिडेंट की क्वालिफिकेशन क्या होगी कि ही हैज़ बीन जज ऑफ स्टेट कोर्ट, दैट इज़ अ हाई कोर्ट, और ही इज़ वर्किंग एज अ हाई कोर्ट जज. ओके, इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द नेशनल कमीशन, सो यू कैन सी दैट एक प्रेसिडेंट और कम से कम चार मेंबर, और जिसमें से एक वोमेन होनी चाहिए. इसमें प्रेसिडेंट के लिए क्वालिफिकेशन डिसाइड की गई है कि प्रेसिडेंट हैज़ बीन वर्किंग एज अ सुप्रीम कोर्ट जज और
प्रेजेंटली ही इज वर्किंग एज अ सुप्रीम कोर्ट जज. सो बेसिकली डिस्ट्रिक्ट फोरम के प्रेसिडेंट बनने के लिए आपको डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का जज प्रेजेंटली हो या हो चुके रहे हों पहले पास्ट में. स्टेट कमीशन के लिए वही शर्त है कि स्टेट कमीशन के प्रेसिडेंट बनने के लिए आपको हाई कोर्ट के जज होना चाहिए और या फिर हाई कोर्ट का जज वो प्रेजेंटली हो. भाई नेशनल कमीशन के लिए सुप्रीम कोर्ट के लिए क्राइटेरिया रखा गया है. अगर हम बात करें कमिटी अपॉइंटेड, तो यू नो वेरी वेल डिस्ट्रिक्ट फोरम्स की अपॉइंटमेंट जो होती है वो सारा स्टेट गवर्नमेंट के अंडर होता है. डिस्ट्रिक्ट फोरम को क्रिएट करने का, इस्टेब्लिश करने का, उसमें रिक्रूटमेंट करने का सारा राइट स्टेट गवर्नमेंट का होता है. और स्टेट कमीशन में सारे रिक्रूटमेंट और कमिटी डिसाइड करने का डिसीजन भी पूरा स्टेट गवर्नमेंट का होता है. इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट दी नेशनल कमीशन, सो यू कैन सी दैट नेशनल कमीशन्स में कमेटी अपॉइंटमेंट करना या फिर कमीशन्स की इस्टेब्लिशमेंट करना, ये सब कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में होता है. ओके, द नंबर थर्ड डिफरेंस इज क्लेम लिमिट. दैट्स अ बेसिस ऑफ डिफरेंसेस इज अ क्लेम लिमिट. सो यू नो वेरी वेल डिस्ट्रिक्ट फोरम में 0 रुपीज़ 1 रुपीज़ से लेकर 20 लाख रुपीज़ तक के क्लेम एडमिसेबल होते हैं. यानी अगर आपकी क्लेम 1 रुपये से लेकर 20 लाख रुपये तक है तो आप डिस्ट्रिक्ट फोरम में क्लेम के लिए क्या कर सकते हैं, डिमांड कर सकते हैं. बट इन द स्टेट कमीशन, यू नो वेरी वेल स्टेट कमीशन में ये लिमिट बढ़ जाती है. इन द स्टेट कमीशन एक्सीडिंग रुपीज़ 20 लाख बट नॉट मोर देन 1 करोड़. यानी कि स्टेट कमीशन में ये लिमिट होती है फ्रॉम 20 लाख टू 1 करोड़. एंड वेन वी आर टॉकिंग अबाउट दी नेशनल कमीशन, सो यू नो वेरी वेल नेशनल कमीशन के लिए लिमिट बनाई गई है दैट इज़ एक्सीडिंग रुपीज़ 1 करोड़. यानी नेशनल कमीशन में अगर आपको क्लेम फाइल करना है तो द क्लेम लिमिट इज बियॉन्ड रुपीज़ 1 करोड़. सो यू कैन सी दैट मोनेट्री पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखो तो अगर आपका क्लेम की वैल्यू 20 लाख रुपये से कम है तो आप डिस्ट्रिक्ट फोरम में कम क्लेम करेंगे. अगर आपकी क्लेम की वैल्यू 20 लाख से लेकर 1 करोड़ रुपए के बीच में है सो आप स्टेट कमीशन में फाइल करेंगे क्लेम. और अगर नेशनल अगर आपकी क्लेम की वैल्यू 1 करोड़ रुपए से ज़्यादा है सो यू शुड गो टू द नेशनल कमीशन. ओके, एंड नंबर 4 फर्दर अपील. यू नो वेरी वेल डिस्ट्रिक्ट फोरम से जो डिसीजन आया हो सकता है कंज्यूमर को वो डिसीजन सेटिस्फाइड ना हो. स्टेट कमीशन से जो डिसीजन आया वो भी हो सकता है हमारे कंज्यूमर्स को उसके लिए अप्रोप्रिएट ना लगे. और नेशनल कमीशन के केस में भी सेम हो सकता है कि नेशनल कमीशन ने जो डिसीजन लिया हो सकता है उससे भी हमारा कंज्यूमर जो है वो सेटिस्फाइड ना हो. सो इन दिस सिचुएशन व्हेन कंज्यूमर डज नॉट सेटिस्फाइड विद द डिसीजन फ्रॉम द डिस्ट्रिक्ट फोरम, स्टेट कमीशन और नेशनल कमीशन, सो ही कैन अपील हिज क्लेम फर्दरली. अगर डिस्ट्रिक्ट फोरम से कोई डिसीजन मिला है और कस्टमर सेटिस्फाइड नहीं है सो उस केस में वो स्टेट कमीशन में क्लेम को फाइल कर सकता है अगेन. एंड नेशनल कमीशन में कब जाएगा, जब स्टेट कमीशन के डिसीजन से वो सेटिस्फाइड नहीं है. एंड इन केस ऑफ व्हेन एनी कंज्यूमर डज नॉट सेटिस्फाइड विद द डिसीजन ऑफ द नेशनल कमीशन सो इफ ही कैन गो द सुप्रीम कोर्ट. ये भी याद रखिएगा. अब कोर्ट फाइल कर सकते हैं आप फर्दर अपील, बट उसके लिए भी एक टाइम डिसाइड की गई. यू नो वेरी वेल एनी पर्सन हु इज एग्राइड बाय द ऑर्डर ऑफ नेशनल कमीशन कैन अपील सच ऑफ द नेशनल कमीशन टू द सुप्रीम कोर्ट विद इन 30 डेज ऑफ पासिंग सच ऑर्डर. ये सबके साथ है. डिस्ट्रिक्ट फोरम से अगर आप सेटिस्फाइड नहीं है उसके केस उसके डिसीजन से सो यू कैन गो टू द स्टेट कमीशन विद इन 30 डेज. स्टेट कमीशन के डिसीजन से अगर आप सेटिस्फाइड नहीं है तो यू कैन गो टू द नेशनल कमीशन विद इन 30 डेज ऑफ पासिंग सच ऑर्डर. एंड नेशनल कमीशन के डिसीजन से अगर सेटिस्फाइड नहीं है तो यू कैन गो टू द सुप्रीम कोर्ट विद इन 30 डेज ऑफ पासिंग सच ऑर्डर. सो यू कैन सी दैट द कंपेरेटिव एनालिसिस ऑफ द डिस्ट्रिक्ट फोरम, स्टेट कमीशन, नेशनल कमीशन, एंड विद द हेल्प ऑफ दीज एनालिसिस वी कैन फाइंड द फ्यू इंपॉर्टेंट फीचर ऑफ द डिस्ट्रिक्ट फोरम, स्टेट कमीशन एंड नेशनल कमीशन, एज वेल एज वी कैन ईजली डिफ्रेंशिएट एमंग ईच अदर. यू कैन सी दैट हम इस पूरे टेबल से ना ही सबके इंपॉर्टेंट फीचर को आइडेंटिफाई कर पाए हैं. जैसे अगर आप देखो तो डिस्ट्रिक्ट फोरम, स्टेट कमीशन और नेशनल कमीशन के बीच में हम लोगों ने डिफरेंशिएशन भी क्रिएट कर लिया है. जैसे कि ऑन द बेसिस ऑफ कमेटी, ऑन द बेसिस ऑफ द क्वालिफिकेशन ऑफ द प्रेसिडेंट, ऑन द बेसिस ऑफ द कमेटी अपॉइंटमेंट, ऑन द बेसिस ऑफ द क्लेम लिमिट, ऑन द बेसिस ऑफ फर्दर अपील, एंड ऑन द बेसिस ऑफ टाइम लिमिट. सो यू कैन सी दैट हमने कंपैरेटिव एनालिसिस किया बिटवीन द डिस्ट्रिक्ट फोरम, स्टेट कमीशन, नेशनल कमीशन. So we can find that a suitable diagram which helps to the underline the important point regarding these three judicial agencies.
सो यू कैन सी दैट सबसे लोवेस्ट जो फोरम होता है कंज्यूमर फोरम, दैट इज़ अ डिस्ट्रिक्ट फोरम व्हेन क्लेम इज नॉट मोर देन 20 लाख. अगर आपका क्लेम 20 लाख रुपीज से कम है, सो यू कैन गो टू द डिस्ट्रिक्ट फोरम. देयर आफ्टर यू शुड गो टू द स्टेट कमीशन. स्टेट कमीशन जाने के लिए आपके पास या तो हो सकता है एक प्रोसेस कि आप डिस्ट्रिक्ट फोरम के डिसीजन से सेटिस्फाइड नहीं है, तो आप डायरेक्टली कहाँ जा सकते हैं, स्टेट कमीशन की तरफ मूव ऑन कर सकते हैं. बट 30 डेज के अंदर, यानी जो डिसीजन आया है उसके 30 डेज के अंदर ही आप जाकर स्टेट कमीशन में फाइल कर सकते हैं. और दूसरा तरीका है कि जब आप स्टेट कमीशन में आपको फाइल करना पड़ता है, दैट इज़ व्हेन क्लेम इज़ मोर देन द 20 लाख बट नॉट मोर देन रुपीज़ 1 करोड़. यानी अगर आपकी क्लेम की वैल्यू 20 लाख रुपये से ज़्यादा हो लेकिन 1 करोड़ रुपये से कम हो, तो सिचुएशन में आप स्टेट कमीशन में डायरेक्टली क्लेम डिमांड कर सकते हैं. बेसिकली डिस्ट्रिक्ट फोरम में जाने के लिए आपके पास एक ऑप्शन है. एक, जब आप इनिशियली कहीं क्लेम करना है आपको किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस के रिगार्डिंग, अगर आपको कंपनसेशन डिमांड करना है और उस कंपनसेशन की वैल्यू 20 लाख रुपए से कम है, तो आप डिस्ट्रिक्ट फोरम में जाके अपील कर सकते हो, क्लेम डिमांड कर सकते हो. बेसिकली स्टेट कमीशन में क्लेम फाइल करने के 2 प्रोसेस होते हैं. फर्स्ट, इफ़ यू आर नॉट सेटिस्फाइड विद द डिस्ट्रिक्ट फोरम डिसीजन, अगर आप डिस्ट्रिक्ट फोरम के डिसीजन से सेटिस्फाइड नहीं है, सो आप 30 डेज के अंदर स्टेट कमीशन में क्लेम फाइल कर सकते हो. या फिर दूसरा तरीका ये होता है स्टेट कमीशन में क्लेम फाइल करने का, इफ़ क्लेम इज़ मोर देन 20 लाख बट नॉट मोर देन द 1 करोड़. यानी अगर क्लेम की वैल्यू 20 लाख रुपए से ज़्यादा होगी और 1 करोड़ रुपए से कम होगी, तब आप डायरेक्टली स्टेट कमीशन में जाकर क्लेम फाइल कर सकते हैं. नेक्स्ट इज नेशनल कमीशन. सो यू नो वेरी वेल, इट इज़ रेगुलेटेड बाई द स्टेट गवर्नमेंट, सॉरी सेंट्रल गवर्नमेंट. एंड यू नो वेरी वेल कि नेशनल कमीशन में जाने के 2 प्रोसेस हैं, 2 तरीके हैं. द फर्स्ट फॉर्म इज व्हेन एनी कंज्यूमर डज नॉट सेटिस्फाइड विद द डिसीजन ऑफ द स्टेट कमीशन, सो इन दिस सिचुएशन ही कैन फर्दरली अपील टू द नेशनल कमीशन विद इन अ 30 डेज. एंड नंबर सेकेंड पॉइंट, व्हेन क्लेम इज मोर देन रुपीज़ 1 करोड़. यानी कि अगर क्लेम की वैल्यू 1 करोड़ रुपये से ज़्यादा है, तो आप डायरेक्टली नेशनल कमीशन में जा सकते हैं. अपार्ट फ्रॉम दिस, अगर स्टेट कमीशन के डिसीजन से आप सेटिस्फाइड नहीं है, तो 30 डेज के अंदर भी आप नेशनल कमीशन के पास जा सकते हैं अपने क्लेम के साथ. नेक्स्ट, नेशनल कमीशन से अगर आप सेटिस्फाइड नहीं है, तो यू नो वेरी वेल दैट इज़ व्हेन क्लेम इज़ मोर देन रुपीज़ 1 करोड़. ये तो सुप्रीम कोर्ट के साथ भी अप्लीकेबल होता है, बट इफ़ यू आर नॉट सेटिस्फाइड विद द डिसीजन ऑफ द यस गुड. इट मीन्स जब अगर आप नेशनल कमीशन के डिसीजन से सेटिस्फाइड नहीं है, सो इन दिस सिचुएशन यू हैव टू गो टू द सुप्रीम कोर्ट. ओके, सो दिस इज द रेजिडेंशियल एजेंसीज अंडर द कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट. द सबसे अपेक्स लेवल में है, दैट इज सुप्रीम कोर्ट. सुप्रीम कोर्ट के पास आप कब जाते हो? जब नेशनल कमीशन के डिसीजन आप सेटिस्फाइड नहीं हो उसके 30 डेज के अंदर. नंबर सेकेंड, नेशनल कमीशन जब क्लेम की वैल्यूज मोर देन रुपीज 1 करोड़, और व्हेन कंज्यूमर डज नॉट सेटिस्फाइड विद द डिसीजन ऑफ द स्टेट कमीशन. स्टेट कमीशन के लिए क्या प्रोविजन है? व्हेन क्लेम इज मोर देन रुपीज 20 लाख बट नॉट मोर देन रुपीज 1 करोड़, सो इन दिस सिचुएशन कंज्यूमर कैन फाइल देयर क्लेम इन द स्टेट कमीशन. एज वेल एज व्हेन एनी कंज्यूमर डज नॉट सेटिस्फाइड विद द डिसीजन ऑफ द डिस्ट्रिक्ट फोरम, सो ही कैन ईजली फाइल द केस इन द स्टेट कमीशन विद इन 30 डेज. एंड डिस्ट्रिक्ट फोरम के लिए क्या क्राइटेरिया है? दैट इज़ व्हेन क्लेम इज़ नॉट मोर देन रुपीज़ 20 लाख. यानी अगर क्लेम की वैल्यू 20 लाख से ज़्यादा नहीं है, तो यू आर इनिशियली आपको कहाँ जाना पड़ेगा? डिस्ट्रिक्ट फोरम. सो सबसे इस पूरे 3-tier सिस्टम में यू कैन सी दैट ये 3-tier सिस्टम है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में. रेजिडेंशियल एजेंसीज को 3-tier सिस्टम कहा जाता है. ओके, सो बेसिकली इट इज़ अ 3-tier सिस्टम, नेशनल कमीशन, स्टेट कमीशन एंड डिस्ट्रिक्ट फोरम. ओके, नेशनल कमीशन इज अ अपेक्स लेवल, स्टेट कमीशन एंड डिस्ट्रिक्ट फोरम. डिस्ट्रिक्ट फोरम हर देश के हर डिस्ट्रिक्ट में होती है. यानी स्टेट गवर्नमेंट क्या करती है, हर डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट फोरम क्रिएट करती है, उसकी एस्टेब्लिशमेंट करती है, और सारे डिस्ट्रिक्ट फोरम को कोऑर्डिनेट करने के लिए स्टेट लेवल पे, हर स्टेट लेवल पे एक एक स्टेट कमीशन भी होता है. और सारे स्टेट कमीशन को रेगुलेट करने के लिए, कोऑर्डिनेट करने के लिए, पूरे देश को रिप्रेजेंट करने के लिए कंज्यूमर कोर्ट्स को नेशनल कमीशन होता है. और अगर आप उससे भी सेटिस्फाइड नहीं है, तो आपके लिए प्रोविजन बनाया, दैट इज़ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया. सो यू कैन सी दैट अंडर द कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट, एवरी कंज्यूमर हैव अ राइट टू सीक रिड्रेशल
by the following three types of the consumer court, that is a district forum, state commission and national commission. So this is a short and very important information related to the judicial agencies. Now we will move to the next topic of this chapter. You know very well, according to Consumer Protection Act 1986, it provides a certain rights to the consumer, like a right to inform, right to safety, right to choose, right to be heard, right to be consumer education, and right to be seek redress. So there are basically six rights which are given by the Consumer Protection Act 1986 to the every consumer. But when we are talking about the consumer responsibilities or duties of the consumer, so it is a very important part of the Consumer Protection Act 1986, because you know very well, rights come with responsibility to exercise right. अगर आपके पास राइट होता है तो उस राइट को परफॉर्म करने के लिए, उस राइट को ईजली यूज़ करने के लिए आपके पास कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आती हैं. सपोज आई हैव अ राइट, बट हमारे पास राइट के साथ साथ हमारे पास कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी आती हैं. जैसे आई हैव अ राइट कि मुझे आपको इस साल बिजनेस स्टडीज़ पढ़ाना है क्लास 12 के स्टूडेंट्स को. इट इज़ माई राइट कि मैं अपने क्लास 12 के स्टूडेंट्स को बिजनेस पढ़ाऊँगा, बट उसके साथ साथ मेरे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी हैं. यू नो वेरी वेल विच काइंड ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़. टाइमली क्लास लेना है, टाइमली आपके लिए वीडियोज़ बनाना है, आपके डाउट्स को क्लियर करना है, आपको होमवर्क देना है, होमवर्क चेक कराना है, आपके क्वेश्चन पेपर सेट करना है, आपके क्वेश्चन के रिस्पॉन्स को चेक करना है और आपकी प्रोग्रेस को मॉनिटर करना है. सो यू कैन सी दैट देयर आर वन राइट, बट वी हैव अ लॉट्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी विच कम्स फ्रॉम the specific rights. So you know very well, according to Consumer Act 1986, there are basically six rights which are given to all the types of the consumer to perform their duty and responsibility easy. Is that clear? It means आपको अगर कोई right मिल रहा है, consumer को कोई right मिल रहा है, तो right के साथ साथ there are some kind of responsibilities or duty of a consumer to perform properly. अगर आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ड्यूटीज अच्छे से परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, इट मीन्स आपको जो राइट्स मिले हैं वो कहीं ना कहीं वॉइड हो जाएंगे. सपोज वी आर टॉकिंग अबाउट द राइट टू सेफ्टी. सो राइट टू सेफ्टी आपको तभी मिला है व्हेन यू परचेज एनी काइंड ऑफ थिंग्स विद द स्पेसिफिक मार्क्स. यू नो वेरी वेल गवर्नमेंट हर तरह के प्रोडक्ट पे एक स्पेसिफिक मार्क प्रिंट करती है. दैट इज ISI मार्क फॉर द इलेक्ट्रिकल गुड्स, फॉर एग मार्क फॉर अ फूड आइटम्स. सो अगर आप ये मार्क न देखकर कोई प्रोडक्ट कंज्यूम करते हैं और आपको कोई लॉस होता है, तो इसके लिए आपकी भी तो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है. एज अ कंज्यूमर वी आर ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर सच काइंड ऑफ एक्सीडेंट, बिकॉज आई एम नॉट अ अवेयर कंज्यूमर. इन दिस सिचुएशन वी प्रूव दैट वी आर नॉट एजुकेटेड. हम एजुकेटेड नहीं है. हमें राइट तो मिला है, राइट टू बी सेफ्टी, बट हमें अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी बियर करने की कैपेबिलिटी नहीं है. सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू टॉकिंग अबाउट दी राइट्स, वी हैव टू फोकस ऑन दी रिस्पॉन्सिबिलिटी. हमें राइट के बारे में ज़्यादा नहीं सोचना चाहिए, वी हैव टू टॉकिंग अबाउट अवर रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड ड्यूटीज. सो इट इज़ अवर मॉरल ड्यूटी टू परफॉर्म अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू ऑप्ट अवर राइट्स. अगर हमें अपने राइट्स को यूज़ करना है, तो उसके लिए हमें अपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज को अच्छे से बियर करना पड़ेगा. So that's why in this chapter we have to discuss this topic, that is a consumer responsibilities or duties of a consumer. You know very well, the line is given, rights come with the responsibility to exercise right. A consumer must keep in mind the following responsibility while purchasing and using the goods and services. Yani consumer ko kisi bhi goods and services ko purchase karne se pehle या परचेस करते वक्त उसे अपनी ये सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ याद होनी चाहिए. अ कंज्यूमर मस्ट कीप इन माइंड द फॉलोइंग रिस्पॉन्सिबिलिटी वाइल परचेसिंग एंड यूजिंग द गुड्स एंड सर्विसेज. इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, बिकॉज कंज्यूमर अगर किसी गुड्स एंड सर्विसेज को परचेस कर रहा है या यूज़ कर रहा है, तो उसके साथ साथ उसकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं.
The first one, the consumer must exercise his rights. Their rights include right to safety, right to be informed, right to seek redressal, right to consumer education, etc. Consumer must aware of their own rights. Consumer को अपने rights के बारे में पता होना चाहिए. अगर consumer को अपने rights के बारे में पता नहीं है, it means उसकी सबसे बड़ी responsibility यहीं ख़त्म हो गई. उसकी सबसे बड़ी duty यहीं पे उसने avoid कर दिया कि he does not aware of their own rights. यानी अगर हम अपने rights के बारे में नहीं पता है, तो इसका मतलब है कि हम अपने सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो बियर ही नहीं कर रहे हैं. सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट दैट कंज्यूमर मस्ट एक्सरसाइज हिज राइट. इट मीन्स कंज्यूमर मस्ट बी अवेयर ऑफ देयर ओन राइट्स विद रिगार्ड टू द प्रोडक्ट और सर्विसेज दे बाय फ्रॉम द मार्केट. नंबर सेकेंड, कंज्यूमर मस्ट बी अ कॉशियस कंज्यूमर. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट लाइन. कंज्यूमर मस्ट बी अ कॉशियस कंज्यूमर. कंज्यूमर को हमेशा कॉशियस रहना चाहिए. कॉशियस मतलब हमेशा अवेयर रहना चाहिए. While buying a product or services, a consumer should be taking the following precaution. यानी consumer कोई भी product खरीदे तो उससे पहले उसे कुछ सारे precautions लेने चाहिए. That is, see the name of the product and the manufacturer's name and address. यानी कि उसे manufacturer's के name and address को देखना चाहिए. Date of manufacture and date of expiry. जो product वो खरीद रहा है उस product की date of manufacture क्या है या डेट ऑफ एक्सपायरी क्या है उसे उसके बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए. डेट इज़ अ नेट वेट. उस प्रोडक्ट का वेट कितना है. स्टैंडर्डाइजेशन मार्क. उस प्रोडक्ट पे स्टैंडर्डाइजेशन मार्क है या नहीं है. एमआरपी. डेट इज़ अ मैक्सिमम रिटेल प्राइस. डायरेक्शन फॉर यूजिंग द प्रोडक्ट. उस प्रोडक्ट को यूज़ करने के लिए क्या डायरेक्शन मिला है. इफ़ एनी एंड प्रिकॉशन टू बी टेकन वाइल यूजिंग द प्रोडक्ट. उस प्रोडक्ट को यूज़ करते समय हमें क्या क्या प्रिकॉशंस ध्यान रखने हैं. So it is our responsibility. The first responsibility, consumer must exercise his right. Consumer को अपने rights को exercise करना चाहिए. जहाँ उसे right to safety दिखे, जहाँ right to be informed रखे. Right to be informed means collect all the information regarding the product. Product से related जितनी information उसे collect करो और फिर compare करो and then after आप product को purchase करो. Okay? उसी तरह से दूसरा है, that is consumer must be a cautious consumer. When any consumer buy any product or services, consumer should take up following precaution. That is a name of producer, date of manufacturing expiry, net weight, standardization mark, MRP, direction for using the product and precaution to be taken while using the product. Yani us product ko use kaise karna hai, uske direction aur direction ke sath sath product ko use kar samay hame kya kya cheeze precaution leni. That is number third is our responsibility is that कंज्यूमर मस्ट बी अ फाइल कंप्लेंट फॉर द रिड्रेशल फॉर अ जेन्युइन ग्रीवेंसेस. ये बहुत काफ़ी देखने को मिलता है कि समटाइम्स कंज्यूमर कुछ ऐसे चीज़ों को लेकर फाइल कर देते हैं कंप्लेन जो कि इररिलेवेंट होता है. सो इट इज़ आवर थर्ड एंड वेरी इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी टू कंज्यूमर मस्ट फाइल अ कंप्लेंट फॉर द रिड्रेशल और जेन्युइन ग्रीवेंसेस. जो ग्रीवेंसेस जेन्युइन हो. समटाइम्स कंज्यूमर इग्नोर द फ्रॉड और ट्रेडर बिलीविंग दैट लॉस इज स्मॉल बट दिस एटीट्यूड इनकरेज करप्ट बिजनेस प्रैक्टिसेस टू इनकर कंटिन्यू. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर कभी कभी क्या होता है कंज्यूमर क्या होते हैं कुछ ट्रेडर्स के फ्रॉड को इसलिए छोड़ देते हैं लेफ्ट कर देते हैं इग्नोर कर देते हैं कि उसकी अमाउंट लॉस की अमाउंट जो है बहुत कम है. जैसे सपोज अगर हम सोच रहे हैं कि किसी प्रोडक्ट को कंज्यूम करने में हम ₹1,00,000 भी बियर कर रहे हैं ₹1 भी हमें लॉस हो रहा है. सोचो हाउ मेनी कंज्यूमर इन इंडिया. एक देश में कितने कंज्यूमर हैं. सपोज उस प्रोडक्ट को कंज्यूम करने वाले 1,00,000 लोग हैं. तो यू कैन सी दैट ₹1,00,000 एक कंज्यूमर का ₹1 मल्टीप्लाइड बाई विद द 1,00,000 कंज्यूमर. सो ₹1,00,000 का फ्रॉड हो रहा है एवरी डे एवरी मंथ एवरी वीक जो भी कह लो. बट इस तरह का एटीट्यूड रहेगा सो यू कैन सी दैट इससे करप्ट बिजनेस प्रैक्टिसेस बढ़ेंगी और जो सेलर ये फ्रॉड कर रहा है उसके मन में भी अभी छोटे मोटे फ्रॉड हो रहे हैं अब वो धीरे धीरे बड़े बड़े फ्रॉड करने लगेगा. सो कंज्यूमर को ये ध्यान रखना चाहिए चाहे लॉस छोटा हो चाहे लॉस बड़ा हो उसे कंज्यूमर कोर्ट आना चाहिए अपने कंप्लेंट्स फाइल करने चाहिए विथ अ जेन्युइन ग्रीवेंसेस. नंबर फोर, कंज्यूमर मस्ट बी अ क्वालिटी कॉन्शियस. देयर इज ओनली वे टू इरेडिकेट द प्रॉब्लम ऑफ एडल्ट्रेशन एंड सुपीरियर गुड वाइल मेकिंग परचेजेस. कंज्यूमर मस्ट लुक फॉर द फॉलोइंग क्वालिटी मार्क्स.
ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट कि हर कंज्यूमर को किसी प्रोडक्ट को खरीदने के साथ साथ उस पर जो भी क्वालिटी मार्क्स हैं, स्टैंडर्डाइजेशन मार्क्स हैं, उसे याद रखना चाहिए। बिकॉज यू नो वेरी वेल कि किसी प्रोडक्ट को सर्टिफाई करने के लिए गवर्नमेंट उसके पास क्या रखता है, उसको उस पर एक मार्क प्रोवाइड करता है। वो मार्क उस प्रोडक्ट के स्टैंडर्ड प्रोडक्ट होने का प्रूफ होती है, यानी उस प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करते समय, उस प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करते समय जो भी स्टैंडर्ड्स स्टेप्स उठाए जाने चाहिए थे वो स्टैंडर्ड्स उठाए गए हैं। ओके, सो सच काइंड ऑफ क्वालिटेटिव प्रोडक्ट्स इरेडिकेट द प्रॉब्लम ऑफ एडल्ट्रेशन एंड सुपीरियर गोल्ड। यू नो वेल, एडल्ट्रेशन मीन्स मिलावटी, यानी उस प्रोडक्ट में कोई चीज़ मिलावट नहीं होगी। सुपीरियर गुड्स का मतलब होते हैं कुछ गुड्स जो डुप्लीकेट्स प्रोडक्ट की तरह दिखते हैं, जैसे हम लोग बोलते हैं इन अदर सेंस, जैसे डुप्लीकेट प्रोडक्ट, कॉपीड प्रोडक्ट। सो कहीं ना कहीं अगर हम क्वालिटी कॉन्शियस हो जाते हैं, एवरी कंज्यूमर इफ़ बिकम्स अ क्वालिटी कॉन्शियस, सो कहीं ना कहीं हम एडल्ट्रेशन को ख़त्म कर देंगे और जो डुप्लीकेट प्रोडक्ट्स यानी डुप्लीकेट मार्केटिंग चली है मार्केट्स में, उसको भी हम रिड्यूस कर सकते हैं। सो व्हाट आर द डिफरेंट स्टैंडर्डाइजेशन मार्क और क्वालिटी मार्क, यू कैन सी दैट द गवर्नमेंट प्रोवाइड अ फ्यू इंपॉर्टेंट टाइप्स ऑफ द क्वालिटी मार्क्स, दैट इज़ अ FPO मार्क। यू कैन सी दैट ऑन योर स्क्रीन, द फर्स्ट वन इज़ अ FPO मार्क, FPO मार्क विच आर रिलेटेड टू द फूड प्रोडक्ट, यानी अगर फूड प्रोडक्ट है तो उस पर आप FPO मार्क्स देख सकते हैं। नंबर सेकेंड इज़ ISI मार्क, जनरली इट विल बी प्रिंटेड ऑन द इलेक्ट्रिकल अप्लाइंसेस। अगर आप इलेक्ट्रिकल गुड्स परचेज करते हैं तो उस पर ISI मार्क है, इट मीन्स वो एक क्वालिटेटिव प्रोडक्ट्स है। हॉल मार्क फॉर द ज्वेलरी, यू नो वेरी वेल, एंड आई वॉन्ट टू से वन थिंग अबाउट द हॉल मार्क। अगर आप हॉल मार्क प्रोडक्ट ज्वेलरी खरीदते हो, सपोज गोल्ड के आपने हॉल मार्क प्रोडक्ट खरीदा, और अगर आप उसको जब रीसेल करते हो तो 95% तक की वैल्यू आपको रिसीव होती है। अगर आप विदाउट हॉलमार्क कोई इस ज्वेलरी परचेस करते हो और फिर जब आप उसको बाद में रीसेल करने जाते हो तो उसकी रीसेल की वैल्यू होती है 70-75%। सो यू कैन सी दैट द डिफरेंस, हॉलमार्क प्रोडक्ट क्या होता है, रीसेल में भी आपको फ़ायदा देता है। नंबर फोर इज़ अ इको मार्क, यू नो वेरी, इको मार्क का साइन जिस तरह से दिख रहा है स्क्रीन पर विस्तृत रहता है, एंड इको मार्क जनरली रिले गिव द साइन ऑफ द इन्वायरमेंट फ्रेंडली प्रोडक्ट, यानी अगर किसी प्रोडक्ट पे इको मार्क प्रिंट है, इस मीन्स वो प्रोडक्ट इन्वायरमेंट फ्रेंडली है। यू नो वेरी वेल, जब दिवाली आती है तो यू नो हम लोग क्रैकर्स यूज़ करते हैं, तो कुछ स्पेसिफिक क्रैकर्स के ऊपर इको मार्क प्रिंट होता है जो ये सर्टिफाई करता है कि इस तरह के क्रैकर्स जो हैं वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली हैं, इससे हमारे इन्वायरमेंट पे बैड इफेक्ट नहीं पड़ते हैं। दैट इज़ अ एग मार्क, एग मार्क का भी साइन आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, दैट इज़ अ एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स, एग मार्क यूज फॉर द एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स, ऊल मार्क फॉर द ऊलन प्रोडक्ट, एंड होलोग्राम फॉर द बुक। सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, अ विलिजेंट कंज्यूमर इज एन एसेट्स टू द नेशन। अगर एक कंज्यूमर क्वालिटी कॉन्शियस है, अवेयर है, तो वो नेशन का एसेट्स है। अगर वो किसी भी प्रोडक्ट को ऐसे ही यूज़ करता है कि अरे छोड़, यानी वो ना उसके क्वालिटी पर ध्यान रखता है, ना छोटे मोटे लॉसेस के लेकर कंज्यूमर फोरम जाता है, सो कहीं ना कहीं वो अपने कंज्यूमर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी बियर नहीं कर रहा है, अपने राइट्स को यूज़ नहीं कर रहा है, तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट बनाने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू फोकस ऑन द स्पेसिफिक क्वालिटी मार्क्स वाइल मेकिंग परचेज और यूजिंग गुड्स। विद द हेल्प ऑफ सच थिंग्स वी कैन एलिमिनेट द एडल्ट्रेशन फ्रॉम द मार्केट, मार्केट से हम एडल्ट्रेशन दूर कर सकते हैं, जो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। एंड नंबर सेकेंड, नंबर नेक्स्ट इज अ एडवर्टाइजमेंट ऑफन एग्जीग्रेटेड, द सेलर इन्फॉर्म द कंज्यूमर अबाउट देयर थिंग्स थ्रू द मीडियम ऑफ एडवर्टाइजमेंट, द सेलर एग्रीगेट द क्वालिटी ऑफ देयर गुड्स थ्रू एडवर्टाइजमेंट, देयरफॉर इट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ कंज्यूमर टू रिकॉग्नाइज द ट्रूथ ऑफ एडवर्टाइजमेंट। इट मीन्स कभी कभी एडवर्टाइजमेंट हमें कहते हैं ना इनहेरेंट मोटिवेट कर देता है, किसी प्रोडक्ट को बिना जाने बिना समझे हम किसी प्रोडक्ट को परचेस कर लेते हैं, यानी उसकी क्वालिटी उसकी क्वांटिटी पे हम एनालाइज नहीं करते हैं, बट इट इज़ अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द कंज्यूमर टू रिकॉग्नाइज द ट्रूथ ऑफ एडवर्टाइजमेंट, यानी किसी गुड्स या सर्विस को परचेस करने से पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि उस प्रोडक्ट्स के एडवर्टाइजमेंट में जो चीज़ें बताई गई हैं वो कितना परसेंट सही है, कितनी परसेंट उसमें सच्चाई है।
So you can see that in today's video we can find the few of the important duties of the consumer, few types of the consumer responsibility, that is a consumer must exercise his right, consumer ko apne rights exercise karne chahiye, consumer must be a cautious consumer, usse precautions ko dhyan rakhna chahiye, consumer must be filed for the retraction of the genuine reasons, and consumer must be a quality conscious, consumer ko apne kisi product ko kharidte waqt us pe quality marks ko dekhne chahiye, and कंज्यूमर को टोटली एडवर्टाइजमेंट पर डिपेंड नहीं होना चाहिए, बल्कि वो खुद से एडवर्टाइजमेंट में दिए गए इन्फॉर्मेशन को एनालाइज करें एंड देयर आफ्टर उस प्रोडक्ट को परचेस करें। अभी भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ एंड ड्यूटीज़ बची हुई हैं, सो इट विल बी रिजॉल्व इन द नेक्स्ट वीडियो। सो आई होप टुडे वी क्लियर ऑल द टॉपिक्स वेरी इजली। आज के लिए इतना ही, थैंक यू, थैंक्स अ लॉट।